बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करनी है तो सब खैर खैरियत नाल सोचीते उन फ्रेश बीन और मैं जो हूँ तो आज 3 डाइट वाली रेसिपीज़ आपके लिए लेके आई हूँ जो कि रमज़ान में आपके लिए बहुत इजी होंगी। फ्रेश बीन जो है वो मैंने डाला है नॉन स्टिक में और थोड़ा सा मैंने ऑयल की ब्रशिंग की थी, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैं सौटे कर रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक टमाटर और एक जो है तो प्याज चॉप कर दिए। फ्रेश बीन कितनी थी? फ्रेश बीन मेरी एक मुट्ठी जितनी मैंने ली थी, मतलब शायद 15 फ्रेश बीन थे। उसको छोटा छोटा आपने जो है वो काट लेना है, ठीक है। और इसको आपने अच्छे तरीके से सौटे कर देना है। इसमें जो पानी होगा वो सूख जाएगा, मतलब साथ साथ आप इसको सौटे करते रहो। देखो पानी जो है हमारा बिल्कुल ख़त्म हो गया है। और बहुत नॉन स्टिक में पकाने का मकसद ये होता है ये जलता नहीं है, वरना अगर किसी और चीज़ में इसको आप पकाओ तो वो ज़रूर जलेगा। तो ये बहुत ज़बरदस्त हो गया है और गल भी गया है। फ्रेश बीन हमारी गल चुकी है। अच्छा, अब इसमें स्पाइसेस ऐड करने हैं। स्पाइसेस आप कोई भी, गरम मसाला भी ऐड कर सकते हो, आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हो, सालन वाला मसाला भी ऐड कर सकते हो, बिरयानी मसाला भी ऐड कर सकते हो, अचार गोश्त का मसाला भी ऐड कर सकते हो, जो आपका दिल करे आप मसाले ऐड कर दो। अच्छा, अब हमने 2 एग लिए थे, उसकी एग वाइट हमने ली है, ठीक है। तो मैंने कोशिश की थी कि मैं उसको इस तरीके से बनाऊं, लेकिन मैं फ़्लिप नहीं कर पा रही। तो मैंने इस तरीके से तो किया, लेकिन फिर मैंने बाद में इसको इसी तरीके से तोड़ दिया। बिलीव मी, ये बहुत यमी, बहुत टेस्टी, बहुत डिलीशियस बना था। आप इसको ज़रूर ट्राई करना। अच्छा, तो मैं अब अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ कि सारी कोटिंग हो जाए और बड़े ज़बरदस्त तरीके से फ्लिप हो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तो हम माजरत चाहते हैं जी। ऐसा नहीं हुआ, मुझसे तो कम से कम नहीं हुआ। अगर आप ऐसा कर सकते हो तो प्लीज़ मुझे मैसेज में बता दो कि भाई हमसे तो फ्लिप हो गया, आपसे तो होता ही नहीं है बिशोरी ये फ्लिप। तो बिशोरी तो इस चीज़ में हार चुकी है। अच्छा जी, तो अब जो है हम इसको अच्छे तरीके से जो है मैंने इसमें स्पैचुला घुमाना शुरू कर दिया, चमचागिरी शुरू कर दें जी। और करना क्या है? अच्छा, तो ये मेरा अच्छे खासे तरीके का जो ऑमलेट था, जो मैंने बनाया, फिलिंग सी मैंने बनाई, वो मेरा रेडी हो गया है, ठीक है। अब जो है मैंने 3 चम्मच जो मैंने मल्टीग्रेन आटा था वो लिया था, उसको मैंने पानी का एक घोल सा बना के उसको मैंने रख दिया। और बस अब उसे जो है तो जब पोर किया इसमें आटे को, और ये हमारे पास नीचे जो है रेडी है हमारा मिक्सचर भी। तो दोनों तरफ से हमने इस पराठे को सेक लिया। पराठा ही मैंने बनाया था, तो ये पराठा रोल जो है ये सेक गया। और पिशोरी तो माशाल्लाह कोई ना कोई अच्छा काम करती रहती है। तो अच्छा, ये दोनों तरफ से 5-5 मिनट में पकता है, तब बड़े इजीली पकता है। 3-4 मिनट में पकता है, मतलब आप इसको एकदम से नहीं करो। और देखो मुझसे अभी उठ नहीं रहा है स्पैचुला के साथ। चले, उठ गया अल्लाह ने मेरी इज्जत रख ली। अच्छा, नीचे बटर पेपर ऐड किया और अब हम बनाएंगे अपना पराठा रोल, यमी सा। अच्छा, इस पे हमने लगा दीजिए सारा वो जो हमने स्प्रेड बनाया था वो सारा इसमें डाल दिया। फिलिंग जो थी उसके ऊपर मैंने हरी चटनी जो कि पुदीने और उसकी थी वो मैंने डाल दी। एंड बिलीव मी, ये इतना फिलिंग था, मुझे मतलब सारा दिन मुझे कोई भूख नहीं लगी। प्लीज़ इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत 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 हेल्दी है, बहुत हेल्दी है ये पराठा रोल, और इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं जी। तो आते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। नेक्स्ट रेसिपी में मुझे 50 ग्राम चिकन लिया मैंने। शिमला मिर्च आप जितनी लेना चाहो आप ले सकते हो, मैंने एक बड़ी वाली ली थी। अच्छा, अवॉइड करें मेरे जो वो ऑयल है, ये दही मैंने लिया। मेरा जो ऑलिव ऑयल है तो वो हर टाइम उसको उसी को यूज़ करती हूँ, तो इस वजह से उसमें थोड़े से ज़रा चले गए थे। अच्छा, मैंने ये 1 टेबल स्पून है, तो इसमें से मैंने हाफ़ जो है ले लिया, क्योंकि मेरा वाइट चिकन कढ़ाई बनाने का मेरा दिल कर रहा था। तो ये वाइट चिकन कढ़ाई ऐसी है कि इसमें क्रीम नहीं है, इसमें सिर्फ दही है, क्योंकि हम दही खा सकते हैं। तो ये अब इसको सॉटे कर देना है अच्छे तरीके से जी, ताकि चिकन जो है, बाय द वे जब भी मैं इस तरह चिकन को छोटा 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 काटती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं किसी डॉल के लिए फूड बना रही हूँ। तो जब भी अपने लिए ये वाला खाना बनाएं तो फील लाइक अ डॉल, ओ आई एम अ डॉल ये सोच के अगर आप वेट रिड्यूस करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा, चिकन है इसमें, और ज़ीरा ऐड किया है मैंने, और अदरक ऐड की है, और अजवाइन थोड़ी सी ऐड कर दीजिए, नमक ऐड करना है, और इसमें कुछ ऐड नहीं करना। वाइट चिकन कढ़ाई की रेसिपी तो आपको पता होगा, नहीं तो मेरे चैनल पे होगी, अगर नहीं है तो मैं दोबारा से, कोई बात नहीं है, घर वालों के लिए जब बनाऊंगी वो शेयर कर दूंगी। अच्छा, थोड़ा सा मैंने जो है सूखा धनिया भी ऐड कर दिया, क्योंकि वाइट चिकन कढ़ाई में शिमला मिर्च ऐड नहीं करते। मैंने ऐड की, मैंने क्यों ऐड की? क्योंकि मुझे वेजिटेबल्स चाहिए थे, मुझे अपना पेट भरना था। 50 ग्राम उससे मेरा पेट नहीं भरने वाला था चिकन से, तो इसलिए मैंने किया। अच्छा,
ये तकरीबन 50 ग्राम तक मैंने दही भी ले लिया और इसको अच्छे तरीके से फेंट लेना है। और फोक के साथ मैं करी क्योंकि इतना कम दही है तो वो ऐसे विस्क के साथ और इन चीज़ों के साथ होता नहीं है, तो मैंने इसको उसके साथ कर दिया। अच्छा, अब इसको जो है अच्छे तरीके से आप इसमें ऐड कर दो और इसको जो है अब हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमने इस पर लिड रख देनी है। तो लिड रखने के बाद जब आप लिड उठाओगे तो वो इस टाइप का हो जाएगा, क्योंकि बहुत कम दही था तो वो इजीली सेट हो जाएगा। बस अब इसको अच्छे से जो है तो अच्छा इसको सिमर पे पकाना है। सिमर यानी कि बहुत हल्की आंच पे इसको सिम पे पकाना है। ये नहीं करना कि बहुत तेज़ आंच हो। वैसे मैं नॉर्मली बहुत तेज़ आंच पे सब कुछ बनाती हूँ, लेकिन इन खानों को मैं बहुत स्लो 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 आंच पे बनाती हूँ। मकसद यही होता है हमारा कि ये सही से बन जाए। अच्छा जी, तो हमारी जो कढ़ाई है वो अच्छे तरीके से रेडी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मेरी वाइट चिकन कढ़ाई थी और मैंने इसको खाया, मुझे बहुत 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 मज़ा आया, बहुत टेस्टी, बहुत डिलीशियस। तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी और बहुत फिलिंग थी। और इसके साथ आपने बना लेनी है बस एक जो है 3 टेबल स्पून आपने लेने हैं। 3 टेबल स्पून होते हैं 30 ग्राम के बराबर। टेबल स्पून नॉट टेबल स्पून, 3 चम्मच, सॉरी 3 चम्मच आपने लेने हैं और वो होते हैं आपके 30 ग्राम के मुताबिक। तो वो आपने साथ रोटी या पराठा जो आपका दिल करे आप उसे बना लो। ब्रशिंग करनी है, पराठा बनाते हो तब भी ब्रशिंग करनी है। और हाँ, रोटी की शेप को प्लीज़ अवॉइड करें, आप सिर्फ टेस्ट को देखें। और साथ मैंने चाय ली और आपकी पिशोरी ने जी या आपके लिए ज़बरदस्ती बना दी। अब आते हैं अपनी थर्ड रेसिपी की तरफ। तो हमने थोड़ा सा जी ऑयल ऐड कर दिया। इसमें हमने बिल्कुल थोड़ा सा जो है तो चिकन ऐड किया। ये मैंने बनाए हैं फ्राइड राइस, ठीक है। तो फ्राइड राइस के लिए अब आप देख सकते हो कि फ्राइड राइस बनाने के लिए मैंने 50 ग्राम चिकन लिया। चिकन आप 50 ग्राम ही लोगे। अब आपने ख़ुद को कितना आप फिल कर सकते हो, कितना आप खा सकते हो। मेरी एक बात याद रखिए कि आप वेजिटेबल्स जितना लेते हो आप लो, उसका कोई नुकसान नहीं है, लेकिन ऑयल आपने सारे दिन में सिर्फ 1 टेबल स्पून लेना होता है, ठीक है। अच्छा, कैप्सिकम जो है शिमला मिर्च वो मैंने ली हुई है, 2 शिमला मिर्च मैंने ली है। बॉयल राइस जो हैं वो मेरे हैं तकरीबन 50 ग्राम, 50 ग्राम यानी कि 6 से 7 या 8 चम्मच वो खाने वाले जो होते हैं वो बनते हैं, ठीक है। अच्छा, ये शिमला मिर्च ने थोड़ी सी अपनी जान छोड़ दी, मैंने टमाटर ऐड किए। आप कहोगे फ्राइड राइस में कौन टमाटर ऐड करते हैं? यार मैं करती हूँ ना, क्योंकि मुझे वेजिटेबल्स चाहिए थी तो मैं तो इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स ऐड कर रही थी, लेकिन इतना टाइम नहीं था तो फिर मैंने ऐड नहीं की। लेकिन अब इंशाल्लाह मैं जब बनाऊंगी तो मैं आपको बताऊंगी। मैं इसमें बैंगन भी ऐड करती हूँ, और मेरी पुरानी डाइट वाली अगर आप रेसिपी पे जाओ तो वहाँ आपको मिलेगा कि फ्राइड राइस में बैंगन भी ऐड है और सब कुछ ऐड है और गाजरें भी ऐड है और सब कुछ ऐड करके भाई प्लेट भर के खा लो। बस उसमें सिर्फ होने चाहिए आपके 6 चम्मच चावल होने चाहिए। चावल ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वेजिटेबल ज़्यादा होनी चाहिए, चिकन आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 50 ग्राम तक आपका चिकन इनफ है। अच्छा, चिकन ऐड कर रहे हो तो पनीर ऐड नहीं करोगे, और अगर आप पनीर ऐड करते हो तो आप चिकन ऐड नहीं करोगे, क्योंकि प्रोटीन का आपको एक सोर्स मिल रहा है, आपको दोनों जगह से प्रोटीन नहीं लेनी चाहिए। बाकी वेजिटेबल्स बहुत मज़ा आया। खैर, अच्छा मैंने क्या किया कि अब ये फ्राइड राइस, क्योंकि हम सोया सॉस चिली सॉस कुछ भी यूज़ नहीं कर सकते, तो मैंने इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड कर दिया था। मैंने कहा चलो भाई सालन मसाला जो है तो वो थोड़ा सा हम इसमें ऐड कर देते हैं चावलों वाला। ये मैंने ऐड कर दिया और इसको जो है तो अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया। वैसे बहुत यमी, बहुत टेस्टी बना था, बिलीव मी। और ऐसे लग रहा था ना कि मतलब चावलों की बहुत बड़ी प्लेट मैंने बनाई हुई है, और मैंने खाई भी ऐसे बड़े मज़े मज़े से लेके उसको। मेरी कोशिश थी कि मैं उसको 32 टाइम्स च्यू करूँ, क्योंकि आप जब खाते हो ना तो आप एकदम से खाते हो तो आपको फिर पता नहीं चलता कि आपने कितना खाया है। आप आराम आराम से स्लो स्लो, अभी मैं ऐसे ही करती हूँ। मतलब घर वालों की इफ्तारी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह ख़त्म हो जाती है, लेकिन मेरी इफ्तारी चल रही होती है, आराम से मेरे सेशंस चल रहे होते हैं, तो मैं आराम आराम से खाती हूँ। एंड आई रियली इन्जॉय माई फूड। अब मैं अपने फूड को इन्जॉय करती हूँ, मतलब उसको बहुत इन्जॉय करके खाती हूँ। रियली इन्जॉइंग माई फूड। अच्छा, इसको आप अच्छे तरीके से आप जो है चावल डाल के अब इसको मिक्स कर देना है। आप देखें ये सिर्फ जो है हमारे पास 50 ग्राम चावल थे, लेकिन अब वो पूरी बहुत बड़ी एक प्लेट बन के सामने आ गई है। ये अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो गया। तो आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और डाइट की तीनों रेसिपीज़ पसंद आई होगी। रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आएंगे न्यू वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच। अल्लाह।